लेट्स अनबॉक्स दिस क्यूट मिनी लैम्प टुगेदर। मेरे पास ना इसका बड़ा वाला वर्जन है जो मेरे सारे लॉन्ग फॉर्म यूट्यूब वीडियोस के बैकग्राउंड में होता है। दिस वन इज़ द पिंक वन एंड ये वाला मैंने स्पेसिफिकली अपने रूम के लिए लिया है बिकॉज रिसेंटली ना आई हैव रियलाइज्ड कि मेरा दिन में सारा टाइम मेरे रूम में जाता है सिंस आई एम वर्किंग फ्रॉम होम। तो मुझे अपना रूम ठीक करना ही करना चाहिए बिकॉज आई डोंट फील इट। मज़ा नहीं आ रहा है काम करने में बिकॉज पिछले 8 साल से मैं हॉस्टल्स में रही हूँ, पढ़ी हूँ बाहर, कॉलेज रहा है, पहले जॉब भी बाहर करती थी। तो मुझे ना पीजी में रहने की बहुत गंदी वाली आदत हो गई है। तो मैं घर में भी ऐसे रहती हूँ जैसे मैं पीजी में रहती हूँ, बट आई रियली वांट टू चेंज दैट। इसलिए मैंने सोचा है कि मैं अपना रूम ना थोड़ा डेकोरेट करूँगी, थोड़ा मतलब वो फील लाऊंगी कि हाँ घर में रहती हूँ, अपने रूम में रहती हूँ। इफ़ यू हैव एनी रिकमेंडेशन कि मुझे क्या करना चाहिए क्या नहीं, तो डू लेट मी नो, आई वुड लव टू नो। एंड आई जेन्युइनली लव्ड इट। ये क्यूट वाला पिंक कलर बहुत अच्छा लग रहा है, मेरे रूम में बढ़िया लगेगा। एंड या सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो। डोंट फॉरगेट टू फॉलो अलॉन्ग।